As-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'afiruhu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlilhu fala hadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى في موضع آخر فلا وربك لا يؤمنون فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. معزز علماء كرام، ذمہ داران جامع مسجد، دور اور نزدیک سے تشریف لائے ہوئے مہمانان کرام اور ہمارے معزز بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، چپلون کی اس جامع مسجد کے اندر جس کے بارے میں ابھی ہم نے سنا، کافی پرانی مسجد ہے اور مختلف حالات سے گزر کر ہمارے درمیان ابھی اس سچویشن میں ہے کہ الحمدللہ نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن ہے، مصلیان کرام اور دیگر تمام وہ لوگ جو مسجد کے اندر آتے ہیں ان کے لیے ایک نہایت ہی محترم شان جگہ ہے. اللہ رب العالمین اسے آباد رکھے اور ہم سب کو زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق بخشے. آمین. تقبل یا رب العالمین. گفتگو کے سلسلے کو موضوع کے حوالے سے شروع کرنے سے پہلے بہتر خیال کرتا ہوں کہ آگے کے حصوں میں جو جگہیں خالی ہیں، اگر ہمارے بھائی ایک دوسرے سے قریب قریب ہو کر کے بیٹھیں تو پیچھے آنے والے بھائیوں کو بیٹھنے کے لیے جگہیں میں مل سکیں. تھوڑا مل مل کر کے کوشش کریں آگے کے جو بھی حصے خالی ہیں
वहाँ बैठ जाएं, क्योंकि बाद में आने वाले लोगों के लिए आगे तक पहुँचना मुश्किल होता है। आ जाइए, पीछे से आगे आ जाएं, जो भी जगह खाली हो रही हैं वहाँ पे बैठ जाएं और पीछे के हिस्से ही को खाली रखें। मजालिस का यही तरीक़ा सहाबे कराम का तरीक़ा रहा। अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग यहाँ किस लिए आए हैं? जी, इल्म हासिल करने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह, एक अजीम मकसद लेकर के आप तमाम यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन आप तमाम के नेक मकासिद को पूरी फरमाए। इस मुबारक जगह के अंदर जिसे हम मस्जिद कहते हैं, रब्बे करीम ने हम सबको जमा किया है, अपनी दारे रहमत जन्नतुल फिरदौस में भी हम सबको जमा फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मुसलमान के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनका दीन सिखाने और बताने के लिए दुनिया की ज़िंदगी को अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए हमें में से एक ऐसे शख्स को मुतय्यन फरमाया कि जिनके बारे में वहाँ के लोग अच्छी तरीक़े से जानते और पहचानते थे। आपके अखलाक से, आपके किरदार से, आपके तौर तरीक़े से लोग बचपन ही से मुतासिर थे। हम सब बखूबी जानते हैं इस चीज़ को। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपना पैगाम लोगों तक पहुंचाने के लिए आपका इंतखाब फरमाया, आपको चुना। लोग इतना आपसे मुतासिर थे कि अगर सादिक और अमीन की सिफत और लकब लोगों की ज़ुबान पर आता तो उससे एक ही शख्स मुराद हुआ करते थे। कौन थे वो? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब ये कहा जाता सादिक और अमीन, तो उसका माना ही यही था कि वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिन्हें अब तक नबी नहीं बनाया गया था। ये आपकी वो ज़िंदगी थी, प्यारी ज़िंदगी थी। आपके अंदर की अच्छाई थी जिसका तज़किरा लोगों की ज़ुबान पर, लोगों के दिलों के अंदर था। रब्बे करीम जब अपना कोई इनाम, बड़ा इनाम किसी को देना चाहता है तो चुनता है लोगों में से। وربك يخلق ما يشاء ويختار, जो चाहता है अल्लाह पैदा करता है और जिसको चाहता है चुनता है। लेकिन किसको चुनता है? जो उसका अहल हो, जो उसके लायक हो। पैगाम बहुत बड़ा था, पैगाम बहुत अजीम शान था, इसलिए रब्बे करीम ने इस अजीम शान पैगाम के लिए एक अजीम शान, अजीम मर्तबत शख्सियत का इंतखाब फरमाया, जो दिलों के एतबार से बहुत ही पाकीज़ा, साफ़ सुथरे
اور اخلاق و کردار کے اعلیٰ ترین مقام پر تھے، جن کی طبیعت میں صرف نیکیاں، خیر اور بھلائی کی چیزیں غالب تھیں۔ ان کی طبیعت ہی ایسی اللہ رب العالمین نے رکھی ہوئی تھی، اور وہ ایسا کام انجام دیتے ہی تھے۔ یہ اسلام کے آنے سے پہلے، آج بھی اگر ہم یہ چاہتے ہیں اور چاہنا چاہیے کہ اللہ ہم سے بڑا کام لے لے، تو اس کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ اگر ہم یہ چاہتے ہیں اور ہمیں چاہنا چاہیے کہ اللہ ہم سے کام لے لے، تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہاں، کیا کرنا ہوگا؟ جی ذرا زور سے بولیے۔ وہی کرنا ہوگا جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا نبوت کے آنے سے پہلے۔ آپ کو نبی بنایا گیا بعد میں، پہلے آپ اس لائق اپنے آپ کو بنائے، یعنی جب ایک انسان اپنے آپ کو اس قابل بنا لے کہ وہ اس کام کو انجام دے سکتا ہے، اچھے انداز میں اس کام کو کر سکتا ہے، اور ذمہ داری ایسے شخص کو دی جائے، تو وہ اس ذمہ داری کو بلا کسی کمی کے پوری کر سکتا ہے۔ کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ مرنے سے پہلے پہلے اللہ ہم سے کچھ کام لے لے؟ کیا ہماری یہ تمنا ہے؟ کیا ہماری یہ چاہت ہے؟ ہم میں کا ہر شخص کی یہ چاہت ہے کہ اللہ ہم سے کچھ کام لے لے، کیونکہ یہی کام ہے جو آنکھ بند ہونے کے بعد اس انسان کے لیے ابر رحمت بن کر کے اس کی قبر میں برسنے والا ہے۔ اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا چاہیے۔ ہر شخص اپنے آپ کو تیار کرنے کی کوشش کرے، وہ دوسروں پر نگاہ نہ اٹھائے کہ اس کام کے لیے فلاں آدمی ہم سے زیادہ اچھا ہے، وہ اپنے آپ کو اس کام کے لیے ریڈی کرے، تیار کرے کہ اللہ یہ بڑا کام میں چاہتا ہوں میرے ذریعے سے تو کر لے۔ یہ جذبہ ہر انسان کے اندر آنا چاہیے۔ کیونکہ عظیم انسان وہی ہوتا جو عظیم کام کرتا ہے۔ کام سے انسان کی عظمت ٹپکتی ہے، کردار سے انسان انسان کہلاتا ہے۔ جیسا ہم کریں گے، جیسا ہمارا کردار ہوگا، جیسے ہمارے اندر کے جذبات ہوں گے، جیسے ہماری اچھی چاہتیں ہوں گی، اللہ رب العالمین اسی کے اعتبار سے ہمیں دنیا کے اندر وہ کام کرنے کی توفیق بخشے گا جو ہمارے لیے، خاندان کے لیے، بستی والوں کے لیے، پوری امت کے لیے وہ اسی قدر نفع بخش ہوگی۔ من یرید اللہ بہ خیراً یستعملہ، اللہ رب العالمین جس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے اسے کام کرنے کے لیے منتخب کر لیتا ہے، کام کرنے کی توفیق دیتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے
اپنے نہایت ہی عظیم الشان پیغام کے لیے آپ کا انتخاب فرمایا کیونکہ آپ اس کے اہل تھے۔ آپ کو کیا بنایا گیا؟ نبی اور رسول۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت اور رسالت کے بلند مقام پر فائز ہوئے۔ اللہ نے آپ کو امت کے لیے، قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے نبی اور رسول بنا دیا۔ آپ کے بعد کوئی نہیں ہے جسے نبی اور رسول کہا جا سکے۔ کوئی نبی آنے والا نہیں، کوئی رسول آنے والا نہیں، آپ آخری نبی اور آخری رسول ہیں قیامت تک کے لیے۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجا۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے آپ کو سارے لوگوں کے لیے رحمت بنایا۔ سارے لوگ میں کون کون آئیں گے؟ سارے لوگوں میں ہر دین دھرم کے لوگ جو بھی موجود ہیں ہمارے اس کائنات کے اندر، جتنے بھی ادیان کے لوگ موجود ہیں، مسلم نان مسلم، سب کے لیے آپ رحمت تھے۔ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجے گئے تھے؟ اور انس و جن انسانوں کے لیے بھی رحمت تھے، اور جنوں کے لیے بھی آپ رحمت تھے۔ اور یہاں صرف انس اور جن انہی دونوں کے لیے نہیں، بلکہ ساری مخلوق کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت بنا کر کے بھیجے گئے، ساری مخلوق کے لیے۔ انس اور جن کے علاوہ بھی کوئی مخلوق رہتے ہیں اس کائنات میں؟ رہتے ہیں؟ کسی مخلوق کا نام بتائیں انس اور جن کے علاوہ۔ پرندے، ماشاء اللہ، پرندے، جانور، ان کے لیے بھی رحمت بنا کر کے بھیجے گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گزر ایک ایسے اونٹ کے پاس سے ہوا کہ جو شکایت کر رہا تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ شکایت کیا تھی اس کی؟ کہ اونٹ کا جو مالک ہے وہ اس سے بھرپور کام لیتا ہے، لیکن کھلانے اور پلانے کے معاملے میں کنجوسی سے کام کرتا ہے، بھر پیٹ کھانا اس کا نہیں دیتا۔ ایسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، پوچھا کون ہے اس کا مالک؟ جب وہ شخص سامنے آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، انہو شکا الیہ انکا تجیعہ تدیبہ، کہ تم اسے بھوکا رکھتے ہو اور کام برابر لے رہے ہو، مسلسل بلا توقف لے رہے ہو کام، کام لینے میں کوئی کمی نہیں ہے پر کھلانے پلانے میں کمی پائی جاتی ہے۔ انک تجیعہ تدیبہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت ایسے جانوروں کے حوالے سے بھی کہ جن جانوروں کی بولی انسان نہیں سمجھ سکتا، یہ رب کریم کا کرم کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وحی کے ذریعے سے وہ ساری باتیں بتا دی گئیں اور آپ نے اسے سمجھ لیا اور سامنے والے کی آپ نے رہنمائی فرمائی کہ ایسا نہیں کرنا۔ ایک انسان جانوروں کے لیے اگر مہربان ہو سکتا، ان کے لیے اگر رحمت اس کی شریعت کے اندر موجود ہے،
तो इंसानों के लिए आला दर्जे की रहमत है। कितने ऐसे वाक़यात कुतुब अहादीस के अंदर मौजूद हैं कि जानवर के साथ रहम दिली का मुआमला करने की वजह से रब्बे करीम ने उनकी मग़फ़रत फरमा दी है। कोई वाक़या आप लोगों के ज़हन में? जी आप बताइए। हाँ माशाल्लाह, प्यासे कुत्ते को एक औरत ने और बाज़ रिवायात में एक मर्द ने, दो वाक़यात हैं, पानी पिलाया, वो भी कुएं में से मोज़े में भर करके पानी ऊपर ला करके और कुत्ते को पानी पिलाया। प्यासे कुत्ते को पानी पिलाने की वजह से रब्बे करीम को बंदे के अंदर मौजूद ये शफ़क़त और रहमत पसंद आई और उसे माफ़ कर दिया अल्लाह ने। अल्लाह के उस आमल, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस शख्स के उस आमल को इतना पसंद किया कि उसकी कमियों और कोताहियों को जो पिछली ज़िंदगी में उससे हो गई थी उन्हें माफ़ कर दिया। अगर ये सिफत एक इंसान के अंदर मौजूद हो तो वो अजीम इंसान है। एक अजीम इंसान अजीम किरदार वाला, अजीम काम वाला ही इंसान हो सकता है। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ने कहा वइन्नका लअला खुलुकिन अजीम, वइन्नका लअला खुलुकिन अजीम, आप बुलंद अखलाक वाले हैं, बड़े अखलाक वाले हैं। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर के जो अखलाक थे वो मामूली नहीं थे, वो छोटों के लिए भी वैसे ही मेहरबान थे और नौजवानों के लिए भी वैसे ही थे, मर्दों के लिए भी वैसे ही थे, औरतों के लिए भी वैसे ही थे। कौमों मिल्लत के जितने भी लोग थे सारे लोगों के लिए मेहरबान थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा को अगर इंसान खाली जहन के साथ, इत्मीनान और सुकून के साथ अगर पढ़े तो मुतासिर हुए बग़ैर नहीं रह सकता। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इरहमू मन फिल अर्द यरहम को मन फिस समा, लोगों ज़मीन में रहने वाले लोगों के ऊपर रहम करो, आसमान वाला तुम्हारे ऊपर रहम करेगा। ऐसा दिल हमें बनाना है, ऐसा दिल चाहते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मतियों से कि उनके दिल के अंदर हर एक के लिए गुंजाइश हो, दिल तंग ना हो, दिल जकड़ा हुआ ना हो, बल्कि दिल में कुशादगी हो। कितने लोगों के लिए कहा मन फिल अर्थ, कितने लोगों के लिए गुंजाइश होनी चाहिए? हैं कहा ये आदमी हमको नज़र नहीं आना चाहिए, इसे देखते हैं तो हमारा सर से पैर तक, दिमाग, मेरा पूरा वजूद जलने लगता है और हम गर्म हो जाते हैं। ये आदमी नज़र नहीं आना चाहिए, आज की तारीख से हमारे आँखों के सामने नहीं आना। और अगर किसी ऐसे शख्स से हमारी मुलाकात हो जाए अचानक जो हमें अच्छे नहीं लगते किसी वजह से, तो पूरी कोशिश ये होती है कि हम अपना गर्दन किसी और तरफ घुमा लें। क्या वाकई सारे लोगों के लिए हमारे दिल में गुंजाइश है? हम तो अपने घर के 10 अफराद, एक छोटा सा परिवार,
उनमें से अगर कोई शख्स हमारी नाफरमानी दिन में 4 बार कर दे तो हमारी निगाहों से गिर जाता और डांट फटकार अलग से, और कभी कभार इसके आगे भी कार्रवाई हो जाती। कितने सारे लोगों को घरों से बाहर निकलने का परमिशन मिल जाता कि आपके लिए इस घर में एंट्री की कोई गुंजाइश नहीं है, अब आप हमारे घर से बाहर निकल जाओ। एक घर के अफराद के लिए भी हमारे इस छोटे से दिल के अंदर गुंजाइश नहीं हो पाती, पूरी बस्ती के लोगों के लिए गुंजाइश बन पाएगी, पूरे शहर और पूरी दुनिया के लोगों के लिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इरहमो मन फिल अर्द, ऐसा सीना बनाएं कि सबके लिए गुंजाइश निकले, बनाना चाहिए। अगर हम बनाएंगे वैसा जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं तो वो सीना नहीं सफीना बन जाएगा। और सफीना मन रकिबहा नजा वो मन तखल्लफ अन्हा गरिक, ऐसा सफीना बनाए अपने सीने को कि जो इस सफीने पर सवार हो जाए, यानी कश्ती, सफीना यानी कश्ती, जो इस पर सवार हो जाए कामयाब हो जाए, और जो इससे पीछे रह जाए वो हलाक व बर्बाद हो जाए। कितने ऐसे लोग प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दरख्वास्त लेकर के आते हैं कि आप फलां के लिए बद्दुआ कर दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बद्दुआ कर दीजिए, हद हो गई, बद्दुआ कर दीजिए, थक गए हम। क्या कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाहुम्मा हदि दौसन वाति बिही। वो आए थे कि आप बद्दुआ के लिए अपने हाथ उठा दें, पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कलिमात अपने मुबारक ज़ुबान से अदा फरमाए वो क्या थे, अल्लाहुम्मा हदि दौसन वाति बिही, अल्लाह इस कबीले के लोगों को हिदायत दे दे और उन्हें मेरे पास पहुंचा दे। ये तंग सीना है कि जो इन तमाम चीज़ों को सुनने के बाद फिर भी उसके लिए गुंजाइश अपने सीने के अंदर पा रहा है। लोग बददुआ के लिए कह रहे हैं और आप दुआ के लिए हाथ उठा रहे हैं, ये तो लोगों की बात थी, और ख़ुद जब लोगों ने आपके साथ बुरा सलूक किया और बुरा सलूक की इंतहा कर दी, पत्थरों से भी आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों ने मारा, और आपको पता है कि अगर पत्थर जिस्म में लगेगा तो जिस्म से खून बहेंगे, आपके जिस्म के ऊपर कपड़े के अलावा रोकने के लिए कोई और चीज़ नहीं थी, इसलिए जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों से खून बहने लगे। जाहिर सी बात है पत्थर लगेंगे और नंगा जिस्म है, नंगा जिस्म यानी बचाव वाला कोई ऐसा सामान नहीं है, डायरेक्ट जिस्म के ऊपर वो पत्थर लग रहे हैं, तो खून तो जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों से बहेंगे, चोट इंतहा दर्जे की होगी, खून आसानी से नहीं निकलता, और सूरत हाल ऐसी हो गई कि आप बेहोश हो गए, और क़र्नुस सालिम एक जगह है वहाँ पहुँच करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को होश आया, वहाँ पहुँच करके आपको होश आया। ऐसे मौके पर
एक बदली आती है, होश आते ही आपके सर के ऊपर निगाह जब आप उठाते हैं तो एक बदली है और उस बदली से आवाज़ आती है, और ये आवाज़ थी जिब्रील अलैहिस्सलाम की कि रब्बे करीम ने भेजा है, उसका पैगाम लेकर के आया हूँ। आपकी कौम ने आपके साथ जो नारवा सुलूक किया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके लिए मलकुल जिबाल को भेजा है, साथ में वो भी मौजूद थे। उन्होंने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सलाम करने के बाद इजाज़त तलब किया कि आप अगर इजाज़त देते हैं तो ये दो पहाड़ियों के बीच में इन्हें रख करके और तहस नहस कर दें, उनका मामला ख़त्म कर दें। इस कदर उन्होंने ज़ख़म पहुंचाया है, तकलीफ़ पहुंचाई है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। जाहिर सी बात है, अगर दिल के जले होते जैसे कि आज हम में की अक्सरियत का हाल है तो हमारे नोके ज़ुबान पे आता कि पहली फुर्सत में ये काम करें, दुश्मनों को हमारे रास्ते से कांटे हैं कांटे, इनको नहीं हटाएंगे तो आने वाली कौम किससे इबरत पकड़ेगी। जब तक सही माने में इनकी मरम्मत ना की जाए दूसरे लोगों को इबरत हासिल करने का मौका नहीं मिलता, इसलिए सही तौर से ऐसे लोगों को करार वाकई सज़ा दी जाए। हमें एक बड़ी तादाद ऐसी है जो इस अंदाज़ से सोचती है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सोचने का अंदाज़ ये नहीं था, इससे मुख्तलिफ था। क्या कहा आपने, क्या फरमाया? बारकल्लाह, ज़रा पीछे से भी कुछ बताएं जी, आप बताएं क्या कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जी, पीछे बनते हैं, हाँ खड़े होके ज़रा बताएं, हाँ बिल्कुल अच्छी बात, थोड़ा खड़े हो जाएं, बुलंद कद के हैं माशाल्लाह। हाँ हाँ वही वाक़ है, मैंने इशारा माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। इन्होंने खुलासतुल खुलासा पेश कर दिया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बल अर्जू अन युखरिज अल्लाह मिन असलाबिहिम मन यअबुदु अल्लाह वहदहु ला युशरिकु बिही शैया, बल्कि मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि उनमें ऐसी नस्ल पैदा करेगा, ऐसे लोगों को रब्बे करीम पैदा करेगा इन्हीं की नस्ल से कि जो एक रब की इबादत और बंदगी करेंगे और उसकी ज़ात में और उसके हुकूक़ में किसी को भी शरीक और साझी नहीं करेंगे। इस उम्मीद से कह रहे मुझे उम्मीद है, यानी दो दो रास्ते हर एक की निगाहों में हैं कि मुमकिन है ये सुधरें ना सुधरें, लेकिन मुमकिन है इनके बच्चे इनकी नस्ल आने वाली नस्ल उसको समझ आ जाए, लेकिन अगर ये रहेंगे ही नहीं तो इनकी नस्ल कहाँ से आएगी। यहाँ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदला ना लेने की और उनके बारे में इस उम्मीद की लहर आपने अपने दिलों के अंदर पैदा फरमाई। ये उस दिल की तर्जुमानी हो सकती है जिसके दिल के अंदर आग नहीं, मोहब्बतें और रहमतों की दरिया बह रही हो। हमारे दिलों के अंदर आग जलने लगता है जब कोई हमारे साथ नारवा सुलूक करता है। आप जिस मुल्क के अंदर हैं, यहाँ की सूरत हाल,
किसी से ढकी छुपी नहीं है। जब भी कहीं कोई मामला होता है तो हम रोड पे आ जाते, कहीं कभी कोई मामला हो जाए और आपे से बाहर हो जाते, सूरत हाल हमारी कुछ ऐसी बन जाती कि अनकंट्रोल पोजीशन में हम आ जाते हैं। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मामला इनके साथ किया था, क्या हम भी कर सकते हैं अपनी इस कौम के लोगों के साथ या नहीं कर सकते? नहीं कर सकते, सब के साथ कर सकते, कोशिश तो करके देखें। अगर मार खाने के बाद भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिम्मत नहीं हारे तो आपकी उम्मती क्यों हार जाए? वो पैगाम जो सिर्फ इस उम्मती के दिलों के अंदर मौजूद है, उसके ज़हनों दिमाग के अंदर चल रहा है, उसे औरों तक पहुंचाने के लिए वो कोशिशें क्यों ना करें? क्यों हिम्मत हार करके और बैठ जाए कि नहीं अब हमें बदला चाहिए? भाई वो तो बदला नहीं चाह रहे थे, वो पैगाम उन तक पहुंचाना चाह रहे थे, और हम पैगाम पहुंचाने की तदबीर सोचने के बजाय सिर्फ बदले की तरकीब सोचते हैं। उलट है, थोड़ा कहानी पलट गई, सूरत हाल बदल गई और गैर मुस्लिमीन तो अपनी जगह पर रहे, मुस्लिम आपस में कितने एक दूसरे से लड़ लड़ करके एक दूसरे के खिलाफ मैदान आबाद की हुई है। मुस्लिम कितने ऐसे हैं, उनके दरमियान बोलचाल नहीं, बातचीत नहीं, क्या हिसाब नहीं जानते हैं? कितने ऐसे रिश्तेदार हैं कि वो आपस में शेर व शकर होने के बजाय एक दूसरे से इस दर्जा इख्तलाफ किए हुए हैं कि चेहरा देखना भी उनके लिए गवारा नहीं है। क्या वाकई रहमत उनके दिलों के अंदर मौजज़न है? और अगर नहीं है तो ये पैगाम जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर के आए, उस पैगाम को हम दुनिया में कैसे आम कर सकते हैं? आइए मैं इस तफसील में न जा करके सिर्फ ये आपसे पूछना चाहूँ कि वो पैगाम क्या था जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेके आए हैं और हमें दुनिया वालों के बीच में उस पैगाम को लेकर के जाना है, वो पैगाम क्या था? तौहीद का पैगाम। कौन सा पैगाम था? तौहीद का पैगाम। तौहीद का पैगाम क्या था ज़रा खुल के बताइए। एक अल्लाह की, एक अल्लाह की इबादत और बंदगी की जाए, उसके साथ किसी को शरीक और साझी ना किया जाए। क्या इबादत के अलावा कोई और चीज़ नहीं है जो इस पैगाम के अंदर दाखिल हो सके, शामिल हो सके? यह सिर्फ इबादत ही का पैगाम था? आप ऐसा कहना चाहते हैं कि हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद दोनों लेकर के आए? बेशक, सही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के तमाम हुकूक, जिसमें सबसे सरे फहरिस्त इबादत का हक, अल्लाह रब्बुल आलमीन के तमाम हुकूक जिसमें सबसे बड़ा हक कौन सा है?
इबादत का। अल्लाह का सबसे बड़ा हक क्या है? अय्याबुदूहु वला युशरिकू बिही शैया, कि सिर्फ एक रब की इबादत करें, उसके साथ किसी को भी शरीक ना करें। यह अल्लाह का सबसे बड़ा हक है। यह पूरा यही है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का सिर्फ यही हक है या इसके अलावा भी हकूक हैं? हाँ, और भी हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का क्या सिर्फ यही हक है कि इबादत बंदे अल्लाह की करें, उसके साथ किसी को शरीक ना करें, या इसके अलावा भी अल्लाह के और भी हकूक हैं? और भी हैं, नहीं है, सिर्फ यही एक हक है? आ? सिर्फ यही एक हक है और नहीं है? अल्लाह के हकूक, वो तो बंदे के हकूक हो गए। अल्लाह के हकूक में क्या सिर्फ यही है कि उसकी इबादत की जाए, उसकी इबादत में किसी को शरीक और साझी ना किया जाए, या उसके अलावा भी कोई हक है? बारकल्लाहु फीक। देखिए, ये मौजू से मैं हट जाऊंगा अगर इस तरफ जाता हूं, मैं उससे अपने मौजू की तरफ आ रहा था, लेकिन वाज़े हो जाए ये मसला छिड़ा है तो इशारा कर दूँ। देखिए, काम दो हैं, एक वो जो बंदा करता है और एक वो जो अल्लाह करता है। दो काम है कि नहीं? भाई, रुकू कौन करता, सजदा कौन करता? इंसान करता। ज़कात कौन देता, हज कौन करता? इंसान करता। अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर कौन करता? इंसान करता है। इंसान जो भी करे रब को राज़ी करने के लिए करे, इंसान जो काम भी करे किसको राज़ी करने के लिए करे? रब को राज़ी करने के लिए करे। ये इबादत है। ये क्या है? इंसान का अमल रब की रज़ा के लिए इबादत कहलाता है। कुछ काम है कि इंसान नहीं, इंसान का पैदा करने वाला करता है। बारिश कौन बरसाता, रोज़ी कौन देता, नफ़ा और नुकसान का मालिक कौन है? ये सारा काम बंदा नहीं करता, बल्कि बंदों को पैदा करने वाला करता। क्या हम ये कह सकते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई और भी है जो ये कर सकता? ज़मीन किसने पैदा किया, आसमान किसने पैदा किया, सारे जहान को किसने पैदा किया, सूरज और चाँद को किसने पैदा किया, बहुत सारी आयात निशानियाँ मखलूक़ात हैं, इन सब का खालिक और मालिक और राज़िक और हाकिम कौन? अल्लाह। कोई और भी है? हल मिन खालिकिन गैरुल्लाह, नहीं। अल्लाह के अलावा कोई है नहीं, ये भी तो अल्लाह का हक है। तो अल्लाह का हक चाहे बंदे के अमल से मुतालिक हो, या अल्लाह का हक अल्लाह रब्बुल आलमीन के फ़ेल से मुतालिक हो, ये सारे ही हकूक, ये सारे ही हकूक अल्लाह रब्बुल आलमीन के पैगाम का हिस्सा है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब ने दिया लोगों तक पहुंचाने के लिए। वो पैगाम जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर दुनिया में तशरीफ़ लाए और लोगों को सिखाए, एक एक पैगाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सिखाया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के पैगाम का ये अज़ीमुश्शान बाब है कि इबादत सिर्फ़ रब की हो, ये सबसे अज़ीमुश्शान पैगाम है। लेकिन इसके अलावा भी पैगाम का हिस्सा है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हक से ताल्लुक़ रखता है। खैर, ये मौजू नहीं है,
कि इस ताल्लुक से और कोई तफसील मैं आपके सामने रखूँ, लेकिन इससे आगे बढ़ कर के इस पैगाम के लाने वाले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से भी हमारा अकीदा क्या होना चाहिए कि वो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, वो अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से इत्तिबाए सुन्नत है ये। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हमारा जो अकीदा है कि आप अल्लाह के बंदे भी हैं और अल्लाह के रसूल भी हैं। क्या इबादत नबी की जाएगी? नबी की जाएगी? नहीं। हम और नबी सब रब की इबादत करेंगे, नबी भी रब की इबादत करेंगे, रसूल भी रब की इबादत करेंगे और सारे उम्मती भी रब की इबादत और बंदगी करेंगे। उनको नमूने के लिए अल्लाह ने पैदा किया है, नमूना इंसान को चाहिए। एक चीज़ होती है नज़री थ्योरी और एक है प्रैक्टिकल। तो कभी कभार नज़री चीज़ें थ्योरी इंसान के जहन में पूरे तौर पर नहीं बैठती, आधा अधूरा समझता है और आधी अधूरी बातें जहन से निकल जाती हैं या जहन में नहीं आती। लेकिन जब आँखों से किसी काम को करते हुए देखता है तो वो चीज़ जहन में बैठ जाती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सल्लो कमा रअयतुमुनी उसल्ली, सल्लु कमा रअयतुमुनी उसल्ली, ऐसे नमाज पढ़ो जैसे तुम मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। आँखों से सहाबा ने देखा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज शुरू कैसे किया और शुरू करने के बाद आपने क्या पढ़ा और फिर रुकू में कैसे गए और उसके बाद की क्या सूरत हाल हुई। कहा जैसे तुम मुझे देख रहे हो नमाज पढ़ते हुए वैसे तुम नमाज पढ़ो। प्रैक्टिकल पूरी लाइफ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी काम के लिए थी कि सहाबा जो उस ज़माने में मौजूद हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस ज़माने में नबी बना करके भेजे गए ताकि आपके तमाम कामों को वो अपनी निगाहों से देख करके कैच कर सकें और अपनी ज़िंदगी को वैसे ढाल सकें। इसके लिए अल्लाह ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया वालों के बीच में नबी और रसूल बना करके भेजा। अब जब ये बात क्लियर हो गई कि नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे भी हैं और अल्लाह के रसूल भी हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको इसलिए भेजा ताकि एक नमूना लोगों को मिल सके जिसे देख करके वो अपनी लाइफ को सही रुख दे सके, कैसे जीना है, कैसे कामों को अंजाम देना है, घर को कैसे चलाना है, बीवी बच्चों के साथ कैसे रहना है, छोटे बड़ों की तरबियत कैसे करनी है, नमाज और रोज़े और दुनिया के कामों को कैसे अंजाम देना है। ये सब कुछ ज़ुबानी और आमली तौर पर सिखाने के लिए मुअल्लिम दाई रहनुमा रहबर और हादी बना करके अल्लाह ने आपको लोगों के दरमियान भेजा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए बहैसियत एक रसूल के हैं, एक पैगंबर के हैं। तो जब कलमे तौहीद की बात आती है तो हम क्या कहते हैं अपनी ज़ुबान से? ज़रा बताइए, कलमे तौहीद
जी बेटा आप खड़े हो जाएं, सभी एक साथ पढ़ रहे हैं, समझ में नहीं आता। आप जरा बताइए ये क्या है? कलमे तौहीद। जी बेटा आप जी क्या है ये कलमे तौहीद? जी बेटे पीछे से जरा आप जी जी खड़े हो। कलमे तौहीद लाए फिर से एक बार। कई चीज आपने सुना दिया। गोया कि आप तमाम जी आप कुछ कहना चाहते हैं, कह दीजिए फिर भी आप भी बता दीजिए। अभी तक आप लोगों को इतनी देर से समझाने के बाद और जब नतीजा पूछना चाहा तो जहां आप पहले थे वहीं अब भी हैं। अभी तक क्या मैंने बताया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक पैगंबर हैं, एक रसूल हैं, एक नबी हैं। आपका काम है पैगाम रब का लोगों तक पहुंचाना। और इसको हम लोग क्या कहते हैं? मनसबे रिसालत। मनसबे रिसालत पैगाम, रिसालत यानी पैगाम। और जब कलमे तौहीद कहा जाए तो ये वो पैगाम है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने रसूल को दिया है। वो पैगाम है जो अल्लाह ने अपने रसूल को दिया है, लोगों तक ले जाए पहुँचाए उसे। आया क्लियर नहीं हुआ? क्लियर हो गया? हो गया क्लियर? जी बारकल्लाह। अब क्लियर हुआ? यानी रब की इबादत और बंदगी का पैगाम लोगों तक पहुंचाना है, जिसको हम कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। मन काना आखिरु कलामी पढ़िए दखल जन्ना। ला इलाहा इल्लल्लाह अगर कोई भी बंदा अपनी ज़ुबान पर दुनिया से जाते जाते आखिरी कलमे के तौर पर अदा करता है तो जन्नती है। क्या उसका हिस्सा मोहम्मद रसूलुल्लाह भी है? है बहुत मुश्किल पड़ रहा है ना कहते हुए। देखिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत करते थे या आपकी इबादत की जाती थी? किसकी करते थे? जिसकी हम करते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलमे तौहीद का हिस्सा है नहीं है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात क्या कलमे तौहीद का हिस्सा है? नहीं। तौहीद यानी अल्लाह के हुकूक़। तौहीद का मतलब क्या हुआ? अल्लाह के हुकूक़ अल्लाह के लिए ख़ास करना। तौहीद का मतलब क्या है? अल्लाह के हुकूक़ अल्लाह के लिए ख़ास करना। तो ला इलाहा इल्लल्लाह ये अल्लाह के हुकूक़ हैं और मोहम्मद रसूलुल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक़ हैं। मोहम्मद रसूलुल्लाह किसके हुकूक़ हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक़ हैं। तो दो अलग अलग हक़ हैं, एक खालिक का हक़ है एक मखलूक का हक़ है। हम दोनों को जोड़ दे रहे हैं। नहीं क्लियर हुआ? बड़ा मुश्किल काम है क्लियर करना। एक खालिक है एक मखलूक। खालिक कौन है? अल्लाह। मखलूक कौन है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो क्या दोनों का हक एक ही है या अलग अलग? अलग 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 है।
तौहीद जब कहते हैं तो उससे मुराद कौन होता? अल्लाह होता। और रिसालत जब बोलते हैं तो उससे मुराद कौन होता? तो जब तौहीद की बात की जाए तो अल्लाह को कहिए, और जब रिसालत की बात आए तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहिए। अभी तो तौहीद की बात आ रही थी, हैं? नहीं क्लियर है? जब तौहीद की बात आए तो किसका नाम लेना? अल्लाह का नाम लेना। शुरू से कई मिसालें आपके सामने इसीलिए पेश की गई ताकि दोनों को जुड़ने से हम बचा सकें। आप मत देखिए कि मेहराबों पर लोग क्या लिखते हैं, एक साथ में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, या एक तरफ अल्लाह दूसरी तरफ मोहम्मद। इन सब चीज़ों को आप ना देखें, आप समझें। क्या समझें? कि एक है खालिक और एक है मखलूक, एक है अल्लाह और एक है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोनों के हुकूक अलग अलग हैं। अल्लाह का पैगाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों तक पहुंचाने के लिए रसूल हैं। अल्लाह का पैगाम, अल्लाह का पैगाम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया वालों के बीच में लेकर के आए। अब आपके पैगाम को पूरे तौर पर कैश कर लेना, उसके अपने अलग हुकूक हैं और उसमें सर फहरिस्त आपकी इत्तबा है, जो कि हमारे इस दर्स का मौजू है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा, ये नबी, ये रिसालत के हकूक़ में से है। और तौहीद का हक़ ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो हकूक़ हैं वो अल्लाह के लिए ख़ास किए जाएँ। तो जब भी कलमे की बात आए तो हम कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह। अब उसके आगे अल्लाह की सिफात को आप जोड़ दें, वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, बेहतर है। नहीं भी जोड़े हैं तब भी वो कलिमा अदा हो गया। तो ये दोनों चीज़ें हमारी ज़ुबान पर जारी क्यों रहती हैं? क्योंकि हमारा अकीदा है कि वो लायक इबादत है और ये लायक इत्तबा है। ये हमारा अकीदा है। जब तक उसकी इबादत नहीं करेंगे, उसकी इत्तबा नहीं करेंगे, हम कामयाब नहीं हो सकते। है ऐसे ही, जब तक हम उस रब की इबादत और बंदगी नहीं करेंगे, अकेले उस रब की और नबी के तरीक़े पर चल करके उसकी इबादत और बंदगी नहीं करेंगे, हम कामयाब नहीं हो सकते। इसलिए दोनों को जोड़ करके बताया जाता है। इसका ये माना नहीं कि दोनों तौहीद है। आप अगर शहादत कहें कि मैं शहादत देता हूँ, मैं गवाही देता हूँ, मेरा अकीदा है कि दोनों के हकूक़ हमें अदा करने हैं, बहैसियत इलाह की उसकी इबादत और बहैसियत रसूल की उनकी इत्तबा और पैरवी। क्लियर है? अब हाँ, इसीलिए तो मैं क्लियर कर रहा हूँ कि क्या पढ़ाना चाहिए। क्लियर इसीलिए कर रहा हूँ ताकि हम तौहीद, जो असल पैगाम है, जो असल पैगाम है जिसके लिए सारे इंसानों को अल्लाह ने पैदा किया है, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, सारे इंस और सारे जिन, जिनमें अंबिया भी हैं, रसूल भी हैं और तमाम सुलहा, अच्छे नेक, बड़े छोटे, मर्द औरत, सारे लोग हैं, सबको एक ही मकसद के लिए अल्लाह ने पैदा किया था और वह इबादत, रब्बे करीम की इबादत और बंदगी। तो अगर इंसान उसी पर पैदा हुआ और उसी पर उसकी मौत हो रही हो, जन्नती है। अल्लाह ने सारे इंसानों को फितरत पे पैदा किया, किस पर पैदा किया? फितरत पे। फितरत अल्लाह अल्लती फतर अन्नास अलैहा,
अल्लाह ने फितरते इस्लाम पे सारे लोगों को पैदा किया है और खात्मा भी उसी पर हो रहा है जिस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा किया था, उसी पर अगर खात्मा हो रहा है और गवाही भी दे रहा है अपनी ज़ुबान से कि वही लायक इबादत है, कोई और नहीं है, इसका माना यह है कि उसने अपनी ज़िंदगी को सेव कर दिया, ख़ास कर दिया उस रब के साथ जो अज़ीम शान मकसद उसकी ज़िंदगी का बताया गया था। इस मुश्किल तरीन घड़ी जो कि आखिरी घड़ी है उसमें भी उसकी नौकी ज़ुबान पर वही कलिमा जारी हो गया है। खैर, तौहीद के इस पहलू पे हम लोगों का ये मौजू नज़र हो गया जो कि इत्तबा का मौजू था। तौहीद के इस अहम मौजू की वजाहत पे ये वक्त चला गया, 8:21 हो गए हैं। अब अगर कहिए 2-3 मिनट में मुख्तसर इशारा दे दूं, देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के हुकूक़ बहुत, लेकिन उनको अगर इन शॉर्ट मुख्तसर में अगर हम चंद कलिमात के अंदर जामियत के साथ कहना चाहें तो ऐसा कह सकते हैं, अरबी में ये 2 सतर की इबारत है फिर उसका तर्जमा, ताअतुहु फीमा अमर, ताअतुहु फीमा अमर व तस्दीक़ुहु फीमा अखबर वज्तिनाबु मा नहा अन्हु व ज़जर व अल्ला युअबदल्लाहु इल्ला बिमा शरअ व अल्ला युअबदल्लाहु इल्ला बिमा शरअ। कितनी बातें हो गई? 4। तर्जमा कह देता हूँ कि जिन बातों के करने की तरफ आप रहनुमाई करें आँख बंद करके उन चीज़ों को मान लेना। और शुरू में आयत करीमा मैंने वही पढ़ी थी, फला व रब्बिक ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम। आँख बंद करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो भी चीज़ें आ जाए उन्हें तस्लीम कर लेना, जो भी चीज़ें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मिल जाए उन्हें कबूल कर लेना। क्यों? वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही युहा। अपनी तरफ से आपने कोई भी चीज़ नहीं कही है, जो कुछ भी आपकी तरफ से आएंगी वो रब की तरफ से ही हैं, आपसे पहुंचाने वाले हैं। आपका काम सिर्फ पहुंचाना है। हमारा ईमान है इस बात पर कि आप सच्चे नबी थे, मिलावट से पाक थे, सच्चे थे। और शुरू में मैंने ये बात कही है, आप सच्चे थे, अमीन थे, कोई खुर्द बुर्द आपके अंदर नहीं थी। जितना रब की तरफ से आप तक पहुंचा आपने उतना लोगों तक पहुंचाया। अमानतदारी की इंतहा थी आपके अंदर, सच्चाई की इंतहा थी। इसके साथ साथ अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर किसी भी बंदे को कोई चीज़ मिल जाए तो वो आगे पीछे नज़रें ना दौड़ाए, वो दाएँ बाएँ मत झांके, वो लोगों की तरफ, ख़ानदान की तरफ, समाज की तरफ और बहुत सारे अपने अहबाब की तरफ निगाहें ना उठाए।
बल्कि वो अगर रब की सच्ची इबादत का कलिमा उसने पढ़ा है और नबी की सच्चाई का और अमानत दारी का वो यकीन और ईमान रखता है तो उसे कबूल कर ले अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना ले। ताअत हो फी मामर, ये एक हक है, तफसील का ये वक्त नहीं है। व तस्दीक हो फी मा अखबर, जो बातें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर ख़बर के हमारे दरमियान पेश की हैं उन सारी बातों को मिन वान सच मान ले। कितनी ऐसी चीज़ों की खबर दी जो पहले हो चुकी थी आदम अलैहिस्सलाम से लेकर के और आप तक, कौमों की ख़बरें आप देखिए कुरान मजीद की आयात में, आपकी अहादीस मुबारक में बहुत सारी चीज़ें आपने बयान की हैं और आपकी ज़िंदगी के बाद से लेकर के क़्यामत तक और जन्नत जहन्नम तक कितनी सारी बातें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं। आप लोग पेपर पढ़ते हैं, रोज़नामे जो निकलते हैं हर रोज़, डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं, उसमें दुनिया भर के अखबार होते हैं, दुनिया भर के मसाइल होते हैं, कल क्या पेश आया और कल क्या होने वाला है, कल क्या हो चुका है, वो सारी चीज़ें वो लोग उन अखबार के अंदर नोट करते हैं। उसमें कुछ बातें सच होती हैं और कुछ बातें गलत होती हैं, इसी को खबर कहते हैं, इसी को क्या कहते हैं, खबर। जो चीज़ें सच और झूठ को अपने अंदर लिए हुए हो, सच और झूठ दोनों को लिए हुए हो, वो खबर कहलाती है, सिवाय एक हालत के कि वो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से आए तो सिर्फ वो सच लिए होती है, उसमें झूठ की कोई गुंजाइश नहीं। बाकी जितनी भी खबरें आती हैं उनमें दोनों पहलू मौजूद होते हैं, सच भी हो सकता है, झूठ भी हो सकता है, कुछ कह नहीं सकते, कुछ कह नहीं सकते। लेकिन अगर अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से आए तो एक मुसलमान का अकीदा ये है कि वो सब सच, सौ में कितना नंबर, सौ, कुछ भी कम नहीं कर सकते। रात है, दिन है, सो रहा है, जाग रहा है, किसी भी हालत में है, अगर रब की तरफ से कोई खबर आई हुई है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आई हुई है तो सच। एक महीने की मसाफत चंद घंटों के अंदर तय कर लिया जाता है और ज़मीन से आसमान तक पहुंचने की खबर पहुंचती है और सारे लोग उसे झुठलाने पर तुले हुए हैं, और जब बात हज़रत अबू बकर सिद्दीक के पास पहुंचती है तो कहते हैं कि अगर ये बात उन्होंने कही है तो सच, अगर ये बात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है कि वो यहाँ से बैतुल मक़दिस रातों रात गए थे और वहाँ से फिर आसमान की तरफ जा कर के वापस उसी रात के अंदर आ गए, अगर ये बात प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है तो वो बिल्कुल सच है। निस्बत अगर नबी से जुड़ गई है तो वहाँ झूठ का कोई गुंजाइश नाम की चीज़ है ही नहीं, वहाँ अक्ल को दाखिल करने की गुंजाइश है ही नहीं है, क्योंकि यह अक्ल बहुत महदूद पैमाने पर सोच सकता है। कितनी दूर तक हम देख सकते हैं, उसके आगे अंधेरा है, ऐसे अक्ल भी कुछ दूर तक सोचता है, उसके आगे अंधेरा है। अगर अल्लाह और उसके रसूल से कोई चीज़ जुड़ जाए तो उसमें गुंजाइश झूठ की खत्म हो जाए, इसीलिए कहा वो तस्दीक हो भी माखबर। तीसरा पॉइंट क्या था, दो पॉइंट हो गए, दो पॉइंट क्या हुए, नंबर एक ताअत हो फीमा अमर, नंबर दो तस्दीक हो फीमा अखबर, तीसरा क्या था, वजतिनाब हो मा नहा अन हो वो जजर,
जिन चीज़ों से मना किया है उनसे हम रुक जाए। वमा आताकुम अर्रसूल फखुदू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। रसूल जो तुम्हें दें उसे ले लो, जिससे मना करें उससे रुक जाओ, जिस चीज़ से भी मना करें वो हमारी पसंद हो नापसंद हो, मना किया रसूल की तरफ से बात आई है, ठहर जाओ रुक जाओ। पहले में था हुक्म दिया है करने के लिए, उसे कर लो, इसमें कहा जा रहा है मना कर रहे हैं मत करो। वहाँ करना था, यहाँ रुकना है। ऐसे ढेर सारे वाक़यात हैं सहाबे कराम के कि पहले से उनके यहाँ बहुत सारी चीज़ें चल रही थी, आपने रोक दिया। शराब पीते थे वो लोग हैं, पहले शराब पीते थे वो लोग, मना कर दिया रुक गए वो लोग। बहुत सारी उल्टी सीधी हरकतें उनके यहाँ पाई जाती थी, कितनी बुराइयाँ थी, एक एक करके उन बुराइयों से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम ले ले करके उसे क्लियर किया, मना किया, रुक गए सहाबे कराम बेशक। चौथी और आखिरी चीज़ है वो अल्लाह युअबद अल्लाह इल्ला बिमा शरअ, कि अल्लाह की इबादत ना की जाए मगर नबी के तरीक़े पर। तरीक़ा किसका? तरीक़ा किसका? नबी का तरीक़ा। किसी और मखलूक का तरीक़ा नहीं चलने वाला, कितना ही बड़ा क्यों ना हो, कितना ही बड़ा क्यों ना हो। तरीक़ा अगर चलने वाला है तो सिर्फ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत अबू बकर उमर का तरीक़ा चलेगा? इसीलिए अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं, अकूल قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون قال ابو بكر وعمر। मैं कहता हूँ कि रसूल करीम صلى الله عليه وسلم ने फरमाया और तुम कहते हो कि अबू बकर उमर ने कहा, यानी मना कर रहे हैं कि नबी की बात जब आ जाए, नबी का तरीक़ा जब लोगों के बीच में पेश कर दिया जाए तो किसी भी उम्मती ख्वाह वो कितना ही बड़ा उम्मती क्यों ना हो, अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जैसा। कितने बड़े थे वो? नबी के बाद कोई उनके हैसियत का नहीं था। वो भी अगर कोई बात ऐसी कह दिए तो दीगर सहाबे कराम ने नबी की बात के ख़िलाफ़ है इसलिए उस बात को नहीं मानी जाएगी। यही तो, कोई तरीक़ा अगर कोई उम्मती बनाता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े से हट करके उसे लिया जाएगा, किसका तरीक़ा लेंगे? जो साबित हो जाए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या दीन में कोई कमी है? क्या इबादत की जितनी भी शक्लें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दी हैं क्या उसमें कोई कमी कोताही है? रब से करीब करने वाले जो काम हैं क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ फौत हो गए? सब कुछ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया, आपने क्लियर कर दिया। फिर बाद में लोगों की तरफ से अगर कोई चीज़ आती है कि ये भी अल्लाह से करीब करने वाला काम है तो ये लोगों का बनाया हुआ है, नबी का तरीक़ा नहीं, तो किसके तरीक़े पर इबादत करनी है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर। इबादत किसकी करनी है? अल्लाह वहदहु ला शरीक की। किसके तरीक़े पर करनी है? सिर्फ नबी के तरीक़े पर करनी है। और यही वो चीज़ है जो सिराते मुस्तकीम पर इंसान को गामजन करने वाली है, सीधा रास्ता जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से हर इंसान को जोड़ने वाला है, निजात वाला रास्ता।
माना अलैहि वासहाबी वाला रास्ता, जिस पर नबी और आपके सहाबा हैं, वो वाला तरीक़ा यही है जो इंसान को रब्बे करीम तक पहुंचाने वाला है। बाकी और लोगों की तरफ से जो भी चीज़ें आती हैं, मिसालें देने का ये वक्त नहीं रहा, वो जितनी भी प्यारी क्यों ना हो, वो प्यारी लोगों की सोच के एतबार से तो बन सकती है, मगर रब के यहाँ भी अगर वो प्यारी होती तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते ही से अब तक आती। ज़ुहर की नमाज़, फ़र्ज़ नमाज़ कितनी रकात है? कितनी रकात? अगर आप दो रकात बढ़ा करके छः रकात फ़र्ज़ अदा करें तो कोई गलत काम है? नहीं, काम तो नमाज़ी का पढ़ रहे हैं ना भाई। उसमें आप नमाज़ पढ़ रहे हैं, यानी क़याम कर रहे हैं, रुकू कर रहे हैं, सजदा कर रहे हैं, और जो कुछ पढ़ रहे हैं वो कुरान की आयतें हैं, अज़कार हैं, दुआएं हैं, कोई गलत काम तो नहीं है ना उसमें? दिमाग के एतबार से, अक्ल के एतबार से कोई गलत चीज़ है उसमें? लेकिन अगर कोई शख्स छः रकात पढ़ेगा तो क्या उम्मती उसे बर्दाश्त करेंगे? कहेंगे नबी का तरीक़ा चार रकात का है। क्या कहेंगे? नबी का तरीक़ा चार रकात वाला है, छः नहीं चलेगा। ऐसा सोचने का ये तरीक़ा है, सोचने का ये तरीक़ा है। अब अगर कोई शख्स कहे कि खाने पर हम ये सूरत, ये आयत हम पढ़ते हैं, कोई गाली गुलूज तो नहीं बकते, कोई गलत काम हमने किया, ऐसा लोग जहन में डालते हैं। अपना तरीक़ा, अपना तरीक़ा लोग ला करके पेश करते कि हमने जो कुछ इस खाने पर पढ़ा, कोई गलत चीज़ पढ़ी है? हमने तो कुरान की आयतें पढ़ी हैं, वही पढ़ करके हमने इसके ऊपर दम किया हुआ है, क्या गलत किया हमने? ऐसा लोग पूछते हैं। क्या जवाब है? क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया? पूरी ज़िंदगी, पूरी लाइफ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने पर कुरान मजीद की आयतें पढ़ करके दम की? बरकत के लिए? जिस काम को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना किया हो, वो काम हमें रब से करीब कर सकता? हमारे लिए नफ़ा बन सकता? नहीं हो सकता। ये सोचने का तरीक़ा हमें दिया गया कि कोई भी काम हम करें, इबादत का काम, रब से करीब करने का काम, रब से नज़दीक करने का काम, तो काम कैसा होना चाहिए? नबी के तरीक़े पर चल करके। भाइयों, ये मौजू ऐसा है कि जिसकी अच्छी वजाहत होनी चाहिए, थोड़ी और इसके अंदर क्लियरिटी आनी चाहिए, लेकिन मैं इसी पर इक्तफा कर रहा हूँ। चंद बातें मोटी मोटी आपके सामने पेश की गई हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब के लिए उसे नफा बख्श बनाए, हमें नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का शहदाई बनाए, खैर और भलाई के कामों को आपके तरीक़े पर चल करके उसे अंजाम देने वाला बनाए, नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची इत्तबा, सच्ची मोहब्बत करने वाला बनाए, दुनिया में हमें जब तक रखे ईमान पर, इस्लाम पर रखे, और जब हमारा ख़ात्मा हो इस्लाम पर हो, ईमान पर हो। आमीन। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद वाला आलिही व सहबी अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।